सोनी टीवी के पॉपुलर शो ये उन दिनों की बात है में चल रहा है ढेर सारा ड्रामा, जहां शो में आ गए हैं ढेर सारे इंटरेस्टिंग ट्विस्ट और टर्न्स। शो में फिलहाल नैना और समीर का हनीमून ट्रैक चल रहा है, जो व्यूअर्स को भी काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। समीर लगे हुए हैं कि कैसे वो नैना के करीब आए, लेकिन हमारी भोली नैना कुछ समझ ही नहीं पाती। नैना ना चाहते हुए भी कोई ना कोई नया सिरा पाकता है ताकि वो दोनों आशिकी के 90s वाला पोज मारे, लेकिन समीर की ये कोशिश भी नाकामयाब साबित होती है। जब समीर नैना को रात के लिए रेडी होने के लिए कहता है, तब नैना समीर से एक रिक्वेस्ट करती है और वो रिक्वेस्ट है पढ़ाई करने की। जी हाँ, नैना समीर से कहती हैं कि बस थोड़े ही दिन बच गए हैं उनके फाइनल एग्जाम्स के लिए और इसलिए अब उन दोनों को थोड़ा पढ़ लेना चाहिए। अब समीर भी नैना की इस बेवकूफ़ी पर कुछ नहीं कह पाता, लेकिन मजे की बात तो ये है कि नैना अपने साथ दो चीजें और लेके आई है और वो है सर्दी और जुकाम, जो कर रहा है समीर को काफी ज्यादा परेशान। वेल, समीर का सपना पूरा हो पाता है नहीं, ये देखना होगा। काफी इंटरेस्टिंग। टेलीविजन की लेटेस्ट न्यूज़ एंड गॉसिप के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।